यार क्या आपको पता है, झारखंड में एक ऐसा डैम है जहां पानी खुद कहानियां कहता है। तो मिलते हैं तेनुघाट डैम से बोकारो में, जहां कुदरत और इंजीनियरिंग का कमाल देखो। इस दम से निकलता पानी कितना पावरफुल है, ये देखो। को बोकारो के तेनुघाट डैम के बारे में बता रहा हूँ, जो दामोदर नदी पर बना है। ये अपनी नेचुरल ब्यूटी और शांत एनवायरनमेंट के लिए जाना जाता है। इसका प्लान 60s में बना और 78 तक कंप्लीट हुआ।